Hello guys, as I told you in previous class, today I am going to explain the topic vertebral column. So let's start. Vertebral column is also called spinal column or simply called spine. This is comprised 26 irregular bone that comes together to form flexible structure in a curvy S shape, and this support everything from the skull to the pelvis. इट मीन्स दैट जो वर्टिब्रल कॉलम होता है वो हमारे 26 इरेगुलर बोन से मिलकर बना होता है और वो एक फ्लेक्सिबल स्ट्रक्चर होता है जो कि उसका जो शेप होता है वो कर्वी एस शेप में होता है, जैसा कि आपको ये राइट हैंड साइड के फिगर में देख रहा होगा. ठीक है गाइस, और ये स्पाइनल कॉलम जो होता है वो हमें हमारी बॉडी को सपोर्ट करता है स्कल से लेकर पेल्विस तक. द स्पाइन कैन बी डिवाइडेड इंटू 5 सेक्शंस. स्पाइन्स को 5 सेक्शंस में डिवाइड किया जाता है. First, at the top we have cervical vertebral. The next 12 are called thoracic vertebral. The remain 5 are lumbar vertebral. We should note that the vertebral are large. As we go down, in order to support more and more weight, below the V can find the sacrum, which is actually cervical vertebrae fused together. Few tiny bones of vertebrae. In spinal column, lots of major thing expect vertebrae. There are lots of ligaments keeping together. So, let's we start the sections of vertebral column. First is cervical vertebra. Cervical vertebra are the vertebra of the neck immediately below the skull. It means that cervical vertebras जो होते हैं वो हमारी neck से relate करते हैं और स्कल के बाद उनकी स्टार्टिंग होती है, यानी कि स्कल जो होता है हमारा सर्वाइकल वर्टिब्रा से जॉइंट होता है. सर्वाइकल वर्टिब्रा आर नंबर्ड विद द फर्स्ट वन C1 क्लोजर टू द स्कल. इट मीन्स सर्वाइकल वर्टिब्रा नंबर्स में जो उसकी C1 काउंटिंग होती है, यानी कि जो सबसे पहला वाला सर्वाइकल वर्टिब्रा होता है, फर्स्ट ऑफ ऑल उसको हम लोग बोलते हैं एटलस. ठीक है, वो डायरेक्टली जॉइंट होता है हमारे स्कल से. एंड हायर नंबर्ड वर्टिब्रा C2 to C7 प्रोसीडिंग अवे फ्रॉम द स्कल एंड डाउन द स्पाइन. इट मीन्स दैट जो उसके बाद के नंबर होते हैं C2 to C7, उसके बाद के जो वर्टिब्राज होते हैं वो कहाँ से होते हैं, स्कल के बाद, मतलब स्कल से दूर, और स्पाइन को वो डेवलप करते हैं. तो जैसा कि मैंने आपको बताया, जो फर्स्ट सर्वाइकल वर्टिब्रा होता है उसका नेम होता है एटलस. ठीक है, इसी तरह से सेकेंड वाले का भी नेम होता है, उसको हम लोग बोलते हैं एक्सिस वर्टिब्रा. ओके गाइस, C1 and C2 forms the joint connecting the skull and spine. It means that C1 is atlas and C2 denotes with axis vertebra. तो ये दोनों मिलकर जो connection join करते हैं वो उससे skull को spine से join हो पाता है. जो C1 यानी कि हमारा atlas होता है वो directly join होता है skull से, और C2 by through C1 के होता है. ठीक है guys, C2 make pivot joint with skull. C2 स्कल के साथ में पिवट जॉइंट को बनाता है. सो प्रोवाइड मूवमेंट ऑफ नेक लेफ्ट एंड राइट और रोटेशन टू द स्कल. इसी वजह से हमारी नेक का मूवमेंट, जो लेफ्ट एंड राइट हम लोग मूवमेंट करते हैं, वो हमें प्रोवाइड हो पाता है एक्सिस जॉइंट की वजह से. थोरेसिस वर्टिब्रा कंपोज द मिडिल सेगमेंट ऑफ द वर्टिब्रल कॉलम बिटवीन द सर्वाइकल वर्टिब्रा एंड लंबर वर्टिब्रा. एज वी नो दे आर 12 इन नंबर्स एंड 12 pairs of ribs are attached to it. It means this section of vertebra is also important for the support of the our respiratory tract or our ribs. You see in figure, thoracic vertebra are marked with red color. They are 12 in numbers and support to the ribs. As we know, the ribs play the vital role in the protection of our internal organs like lungs and heart. The lumbar vertebra are in human anatomy the 5 vertebra between the rib cage and the pelvis. It means that jo lumbar vertebra hota hai wo numbers mein 5 hota hai, aur uski jo position hoti hai rib cage se pelvis ke beech mein jitne bhi vertebra hote hain unko hum log lumbar vertebra kehte hain. They are largest segment of the vertebral column. In other words, we can say the vertebral body
ईच लंबर वर्टिब्रा इज लार्ज, इट मीन्स वाइडर द साइड टू साइड देन फ्रॉम फ्रंट टू बैक. इट मीन्स द साइज ऑफ द लंबर वर्टिब्रास, ईच लंबर वर्टिब्रा इज बिगर देन द अदर्स. दैट्स यू सी इन द बिलो फिगर. In human anatomy, sacrum is a large triangular bone at the base of the spine that forms by the fusing of sacral vertebrae 7 to 5 between 18 to 30 years of age. It means that human anatomy में sacrum vertebra जो होता है वो सबसे largest bone होती है, triangular shaped की होती है और वो spine के base में होती है, ठीक है. That formed by the fusing of sacral vertebrae. It means that जो सर्कल वर्टिब्रे होते हैं उनको फ्यूज करके एक सिंगल बोन बनती है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, सैक्रम, ठीक है. जो सेवन टू फाइव यानी कि जो सर्कल वर्टिब्रे होते हैं वो फाइव होते हैं, सेवन से लेकर फाइव तक काउंटिंग के, बिटवीन द 18 टू 30 इयर्स की एज में वो फ्यूज होकर सिंगल में फॉर्म हो जाते हैं. सो इट मीन्स इन अ चाइल्ड देर आर फाइव सेपरेट वर्टिब्रे विच फ्यूज इन एडल्टहुड एंड फॉर्म्स अ सिंगल वर्टिब्रे नेम्ड एज सैक्रम. इट मीन्स दैट जो बच्चे होते हैं उनमें सैक्रम की क्वांटिटीज फाइव होती है, यानी कि नंबर ऑफ सैक्रम वर्टिब्रे आर फाइव, बट इन एडल्टहुड एज दे फ्यूज्ड एंड फॉर्म अ सिंगल बोन कॉल्ड सैक्रम. कॉक्सेक्स इज आल्सो फ्यूज्ड बोन कॉमनली रिफर्ड टू एज द टेल बोन. इट मीन्स दैट कॉक्सेक्स भी फ्यूज्ड बोन होती है, यानी कि बोन के फ्यूजन से बनती है और उसको हम लोग टेल बोन भी बोलते हैं. इज द फाइनल सेगमेंट ऑफ द वर्टिब्रल कॉलम, और ये फाइनल सेगमेंट होता है वर्टिब्रल कॉलम का, यानी कि इसके बाद वर्टिब्रल कॉलम का एंड हो जाता है. यू सी इन द बिलो फिगर कॉक्सेक्स इज मार्क्ड विथ रेड कलर. दिस इज वेरी स्मॉल आफ्टर द फ्यूजन ऑफ द बोन्स. सो गाइज, आवर फर्स्ट पार्ट ऑफ स्केलेटल सिस्टम एक्सियल स्केलेटन इज कंप्लीटेड. इफ यू हैव एनी डाउट्स और क्वेरी सो लीव द मैसेज इन कमेंट सेक्शन. आई विल डेफिनेटली सॉल्व योर प्रॉब्लम.